हाय दोस्तों, @जॉबिन में आपका स्वागत है। हम इस वीडियो में आरआरबी सिलीगुड़ी एनटीपीसी लेवल 5 रिजल्ट जारी कर दिया गया है। कितनी कट ऑफ गई है कैटेगरी वाइज, अब स्टेप बाय स्टेप से जानेंगे। चलो वीडियो चले। अगर हम हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड कमेंट करना। चलो वीडियो पर चलते हैं। इसमें कुल टोटल 71 कैंडिडेटों को लेवल 5 में कैटेगरी नंबर 3 गुड्स गार्ड आरआरबी सिलीगुड़ी में कुल टोटल कैंडिडेट 71 को कैटेगरी नंबर 3 गुड्स गार्ड में पास किए गए थे। आरआरबी सिलीगुड़ी में यूआर कैटेगरी की कट ऑफ 79.333 गई है और एससी कैटेगरी में 69, एसटी कैटेगरी में 63.333, ओबीसी कैटेगरी 75.6667, ईडब्ल्यूएस की 72.6667 कट ऑफ गई है, जो काफ़ी लो है। और यहाँ पर भी कंपटीशन बहुत कम गया है। आरआरबी चेन्नई की तुलना में यहाँ की कट ऑफ थोड़ी कम गई है। अगर हमारे वीडियो को